ये सारे बच्चे बैठे हैं क्लासरूम में, लेकिन ये किसी चीज़ की तैयारी किए हुए लगते हैं। किस चीज़ की तैयारी में बैठे हो आप लोग? आप लोग क्या करने वाले हो? हम एक जंगल में बैठे हैं। हाँ, और हमें खेल की तैयारी कर रहे हैं। अच्छा, तो आप एक खेल खेलने की तैयारी कर रहे हो। कौन सा खेल भाई? जानवरों की नकल निकालना। जानवरों की नकल करने वाले हैं ये बच्चे लोग। अच्छा, तभी मुझे लग रहा है कि किसी ना किसी तैयारी में आप लोग बैठे हो। तो जानवरों की आवाज़ की नकल निकालने वाले हो? जी। ठीक है, तैयार हो? जी। ओके, तो फिर चालू करते हैं हम गेम। ठीक है ना? ठीक है। फर्स्ट में कौन बच्चा आएगा, किस जानवर की आवाज़ निकालेगा, ये भी पहले हमें बताइए आप। ठीक है? हाँ, तो एक बच्चे आइए और बताइए क्या बताना चाहते हैं। हाँ, ये एक भैया गए हैं, सुनते हैं कि वो किस चीज़ की आवाज़ बताने वाले हैं। आगे आके बोलो, थोड़ा सा आगे आ जाओ और हाँ, अब बताओ। हम डॉगी की आवाज निकालेंगे। ओके, स्वागत है तुम्हारा। ताली बजाओ 2 बार बस। हाँ, चलो बताइए। एक्शन के साथ डॉगी की आवाज़ निकाल के बताई इन्होंने। वेरी गुड। अब दूसरा बच्चा आएगा। चलो, कौन आ रहे हैं अब? से एक बच्चा आया है, ये देखते हैं कि क्या बताने वाला है। क्या बताओगे बेटा? बिल्ली की आवाज़ बोल के बताने वाले हैं और बिल्ली की एक्शन भी करने वाले हैं। ठीक है, रेडी? चलो दिखाइए। ओके, वेरी गुड। वेरी गुड। चलो, अगला कौन बच्चा आएगा? चलो, क्या दिखाने वाले हो आप? आप क्या दिखाने वाले हो? हाँ, मुर्गे की आवाज़। ओके, मुर्गे की आवाज़। चलो, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चलिए, तो मुर्गे ने कुकड़ुक कर दिया, बिल्ली ने म्याऊ म्याऊ कर दिया, और क्या था भाई? कुत्ते ने भो भो भी कर दिया। अब किसकी बारी है, देखते हैं। अब ये भैया क्या बताने वाले हैं? कौवे की आवाज़। चलो ठीक है, बताओ भाई, कौवे की आवाज़ सुनो। कौवा उड़ के आया भाई। हाँ, ओके, वेरी गुड। तो कौवे ने बोला, जागो जागो, काओ काओ काओ। ठीक है। हाँ, अब और कौन आने वाले हैं? बैठते भी जाओ जाके। आप क्या बताने वाले हो? लोमड़ी की आवाज़। चलो ठीक है, लोमड़ी की आवाज़ लोमड़ी की आवाज़ एक्शन के साथ। ध्यान से देखिए भाई, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। बहुत ही अच्छे से इस बच्चे ने लोमड़ी की चाल चल के भी दिखाई और आवाज़ भी बताई। मज़ा आ रहा है? अच्छा, और कौन सा बच्चा क्या बताने वाला है? हाँ, क्या बता रहे हैं आप बेटा? हाँ, बताइए, चलिए। बकरी म्याऊ नहीं बोलती है। हाँ, अच्छा अच्छा, वेरी गुड, ठीक है। हाँ, तो छुटकू बेटा बताओ, क्या बन रहे हो आप? मोहित चूहा बन रहा है। चलो, मोहित चूहा बन के दिखाएगा। बनो बनो बनो, कैसा चूहा रहता है, चलता है? दौड़ के भागता है चूहा, फट से। भागा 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 चूहा, भागा चूहा भागा, बजाओ ताली। ओके, कोई चिड़िया बनेगा क्या? चिड़िया रानी। चलो बताओ, आवाज़ कैसी करती है चिड़िया? बहुत प्यारी आवाज़ करी थी इसने। मंथन मंथन खड़े हो। कोयल की आवाज़ की थी इसने अभी बच्चे ने। चलो आ जाओ। हाँ, वही थी कोयल की आवाज़। आगे आओ, थोड़ा आगे आ जाओ। हाँ, कोयल की आवाज़।
और करो और करो। वाओ, अरे वाह, ये कोयल तो उड़ती भी और बहुत ही प्यारी आवाज़ करी। एक बार 2 बार और आवाज़ करके बताओ कोयल की सामने आके, बताओ आवाज़। हाँ बताओ। ओके, वेरी गुड। हाँ तो बेटा आप क्या करने वाले हो?